यहाँ पे जो पहले भी मैंने बताया है, जो घर बता रहा था आपको कि यहाँ पे पहले घर थे। कुछ अर्सा पहले हम आए हैं तो यहाँ पे जो आप देख रहे हैं अभी पानी यहाँ से बिल्कुल मकानों का बिल्कुल नाम भी नहीं है यहाँ पर। और जगह जगह से गड्ढे बन गए हैं बड़े बड़े। ये अभी हम जहाँ पे खड़े हैं ये फांसी बांध है, इससे आगे ये फांसी बांध दिया गया तभी पानी यहाँ से रुका है। तो अभी आप हमें ढेर देख रहे हैं यहाँ पे लोगों के घर पे पहले मलबा, अब तो वे कबाड़ की शक्ल में आ गए हैं जी। तो अभी हम नीचे जा रहे हैं, जगह जगह से घड़े बने हुए हैं, जगह जगह से कम से कम यहाँ पर 15 से 20 फुट घड़े भी नीचे बन गए हैं। अभी अब आगे वहाँ पे नहीं जा सकते क्योंकि अब यहाँ पर भी हम बहुत मुश्किल से पहुँचे हैं। हमारे बाइक रास्ते पे ख़राब हो गए थे, बंद हो गए थे, कीचड़ से बहुत वहाँ फंस गए थे, हम लोगों की मदद से निकाले हैं। तो अभी यहाँ पे भी हम सिर्फ पैदल ही आए हैं, बाइक पीछे खड़े किए हैं। जगह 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 से कितने बड़े बड़े गड्ढे बन गए हैं।